अरे गुड़िया की मम्मी, तुम इतने सारे आम क्यों तोड़ रही हो? ओहो गुड़िया के पापा, हम ये सारे आम घर लेके चलेंगे। हाँ पापा, देखो मैंने भी कितने सारे तोड़े हैं। अरे गुड़िया रानी, तुम ये सारे आम मुझे दे दो। गुड़िया रानी, तुम ये आम छोड़ो, ये देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लेके आया हूँ। वाह पापा, इतना बड़ा तरबूज मेरे लिए। हाँ गुड़िया रानी। अरे चलो गुड़िया, आज तुम्हारे लिए मैं इस तरबूज से आइसक्रीम बनाऊंगी। अरे वाह मम्मी, ये चलो, आज तो मैं इस तरबूज से बहुत ही अच्छी आइसक्रीम बनाऊंगी। वैसे दोस्तों, आपका फेवरेट फ्रूट कौन सा है? वीडियो को लाइक करके कमेंट में बताओ। गुड़िया रानी, आ जाओ, तुम्हारी आइसक्रीम रेडी है। अरे वाह मम्मी, ये तो बहुत ही टेस्टी दिख रही है। अरे हाँ गुड़िया रानी, चलो अब इसे साथ मिलके खाते हैं। अरे वाह मम्मी, ये तो सच में बहुत ही टेस्टी है।